शांत माँ शांत, अन्यथा सारी सृष्टि जल जाएगी। महादेव काली को कैसे नियंत्रित करेंगे? महाकाली को शिव नहीं बट भैरव शांत करेंगे। काल रात्रि है कल्याणी, तेरा जोड़ धरा पर कोई नहीं, मेरी माँ के बराबर कोई नहीं। शांत, तुम्हें किसी से भय नहीं। तुम कौन हो? क्या नाम है तुम्हारा?